ससुराल में सबसे ज़्यादा गलत बड़ी बहू के साथ होता है। जब वो आती है तो सास ससुर नंद देवर सबकी सेवा करती है, पर बदले में उसे अपमान मिलता है, तिरस्कार मिलता है, हर छोटी बड़ी बातों पर उसे नीचा दिखाया जाता है। वही जब देवरानी आती है तो उसके साथ सब अच्छा बर्ताव करने लग जाते हैं, क्योंकि अगर उसके साथ भी वो गलत बर्ताव करेंगे तो वो गलत साबित हो जाएंगे। इसलिए खुद अच्छे बन जाते हैं और बड़ी बहू को ही गलत बना देते हैं। कड़वा है पर सच।